نهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين النبي المؤيد والرسول المسدد المحمود الأحمد المصطفى الأمجد بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد الصلاة والسلام على الطيبين الطاهرين الذين أذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد أما بعد فقد قال الله سبحانه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسين مني وأنا من الحسين صلوات پڑھیں اللهم صل على محمد وعلى محمد امام حسین علیہ السلام سے نبی کریم کی محبت عرض کی جا چکی ہے کہ صرف دین کی وجہ سے تھی اسی وجہ سے نبی کریم انہیں بہت زیادہ عزیز رکھتے تھے کیونکہ وہ دین کے محافظ اور دین کے رہنما تھے اور اسی وجہ سے لوگوں کو بھی دعوت دی کہ وہ بھی امام حسین سے محبت کریں تاکہ ان کے دین میں ان کے دین کو تقویت مل سکے اور امام حسین سے وابستگی انہیں دین حق پر قائم رکھ سکے اور حقیقی اور سچے دین پر گامزن رکھ سکے تو یہ عرض کیا گیا کہ جتنے ادیان ہیں ان کی جو تقسیم ہے وہ دو طرح کی ہے ایک دین الہی ہے اور دوسرے دین بشری ہے یا یہ کہ ایک دین آسمانی ہے اور دوسرے زمینی ہے اور جو دین الہی ہے وہی دین حق ہے الحق من ربک اور ان الدین عند اللہ الاسلام کہ اللہ کے نزدیک پسندیدہ دین اسلام ہے اور وَمَنْ يَبْتَغِ مِنْ غَيْرِ الْإِسْلَامِ دِينَا فَلَنْ يَقْبَلْ مِنْهُ جو کوئی بھی دین کو بغیر غیر اسلام سے کوئی بھی دین لے کر آئے گا تو وہ دین اللہ کے نزدیک قابل قبول نہیں ہے یعنی اگر کوئی دین اللہ کے نزدیک قابل قبول ہے تو وہ دین الہی ہے اس دین الہی کا نام اسلام ہے جو آدم علیہ السلام کے ذریعے سے آیا دین نوح دین اسلام ہے دین ابراہیمی دین اسلام ہے دین موسیٰ دین اسلام ہے دین عیسیٰ دین اسلام ہے اور دین محمد عربی دین اسلام ہے محمد یعنی کسی بھی عرصے میں کسی بھی دور میں اللہ نے اسلام کے علاوہ کسی بھی دین کو قابل قبول نہیں جانا ہے کسی بھی دین کو قابل قبول نہیں سمجھا ہے جس دین کو بھی اللہ نے قبول کیا ہے وہ دین اسلام ہے یہی وجہ ہے کہ اپنے کسی بھی نبی کے لیے اللہ نے یہ نہیں کہا کہ ہم نے جو دین جناب ابراہیم کے توسط سے بھیجا وہ کوئی اور دین ہے جناب نوح کے ذریعے سے جو دین بھیجا وہ کوئی اور دین تھا جب قرآن مجید میں یہود اور نصارا نے یہ الزام لگایا کہ جناب ابراہیم یہودی تھے اور نصارا نے کہا کہ ابراہیم نصرانی تھے تو اسلام نے اس کی قرآن مجید نے اس کی تردید کی اور کہا کہ ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا بل کان حنیفا مسلما کہ ابراہیم نہ یہودی تھے نہ نصرانی تھے بلکہ سچے پیروکار دین تھے تو جناب ابراہیم علیہ السلام کا جو تعارف ہوا ہے وہ دین اسلام کے ناطے ہوا ہے
और इसी तरह से अगर जनाब इब्राहिम जनाब मूसा के बारे में भी अगर बहस की जाए कि जनाब मूसा किस दीन के पैरू थे, तो उसके लिए भी कुरान यही कहेगा कि जनाब मूसा किसी भी दीन के पैरोकार नहीं थे, बल्कि वो दीन इस्लाम के पैरोकार थे। इसलिए कि इस्लाम के अलावा कोई भी दीन अल्लाह के नजदीक काबिल कबूल नहीं है। तो अब जो जिस दीन को अल्लाह मानता ही नहीं है, वो दीन को अल्लाह भेज ही कैसे सकता है जिस दीन को अल्लाह पसंद ही नहीं करता। अगर अल्लाह किसी दीन को पसंद करता है तो वो सिर्फ दीन इस्लाम है। तो क्या उम्मत मुहम्मदी के लिए वो दीन इस्लाम को पसंद करे और उम्मत इब्राहिमी के लिए वो दीन इस्लाम को पसंद न करे, दीन मूसा उम्मत मूसा के लिए वो दीन इस्लाम को मुंतखब न करे, और जो है उम्मत ईसा के लिए वो दीन इस्लाम को कबूल न करे, जबकि इस्लाम के अलावा वो किसी दीन को कबूल ही नहीं करना चाहता है। तो इसका मतलब, और दूसरी बात यह है कि दीन तो एक ही है, दूसरा कोई दीन ही नहीं है जो अल्लाह भेजे। इसलिए कि जो अल्लाह का दीन है वो एक ही है, और उसके मुकाबले में जो दीन इलाही के मुकाबले में जो है वो अदियान है, एक दीन नहीं है, मुतअद्दिद अदियान है। कल अर्ज किया जा चुका है कि ये मुतअद्दिद अदियान है। अब सवाल ये है कि एक ही दीन क्यों होना चाहिए, दो दीन क्यों नहीं होने चाहिए, चार दीन क्यों नहीं होने चाहिए। इसकी वजह यह है कि जब फितरत इंसानी एक है तो फिर दीन भी एक होना चाहिए। और फितरत इंसानी ऐसी चीज नहीं है कि मशरिक वालों की फितरत अलग हो, मगरिब वालों की फितरत अलग हो। जो इंसान होगा, चाहे वो इंसान मशरिक में पैदा होने वाला होगा या मगरिब में पैदा होने, उनके आदात और अतवार अलग हो सकते हैं, लेकिन फितरत तो एक है। और ऐसा नहीं है कि कभी किसी दौर में इंसान की फितरत कुछ और रही हो, अब कुछ और हो गई हो। आदम के दौर में जो फितरत इंसानी थी वो फितरत अलग थी, जनाब इब्राहिम के दौर में जो इंसान पैदा हुए थे उनकी फितरत अलहदा थी, अब जो लोग पैदा हो रहे हैं उनकी फितरत अलग है, या आइंदा जो लोग पैदा होंगे उनकी फितरत अलग होगी, ऐसा तो है नहीं। तो फितरत तो एक ही रही है, जब से इंसान खल्क हुआ है उस वक्त से इंसान की फितरत एक ही रही है, और अब अगर इंसान है तो उसकी फितरत एक है, और जहां जहां भी इंसान है उन सब की फितरत एक फितरत है। जब फितरत एक है तो फिर दीन भी एक, और जब इन सब इंसानों का खालिक एक है और उन सबको वो एक मंजिल तक, सबकी सारे इंसानों की मंजिल क्या है, एक है मंजिल है। जब मंजिल एक है, मबदा एक है, माद एक है, तो फिर इंसान दीन कैसे दो हो सकते हैं, दीन कैसे दो हो सकते हैं। तो लिहाजा दीन एक ही दीन होगा, तो लिहाजा हमारे पास अदियान नहीं है, दीन है, और वो दीन एक ही दीन है, एक के अलावा कई और दीन हो ही नहीं सकते हैं। और जितने एक दीन इलाही के मुकाबले में जितने दीन आएंगे वो दीन बातिल होंगे, और जो दीन बातिल होता है वो दीन नहीं होता है, बल्कि वो बातिल जो होता है वो हक ही के साये में होता है। यानी बातिल वजूद में आ ही नहीं सकता है जब तक कि हक ना हो, जब तक नूर ना हो साये नहीं पैदा हो सकते। और साये जो है वो मुख्तलिफ होते हैं, साये घटते और बढ़ते रहते हैं, नूर घटता और बढ़ता नहीं है। लिहाजा जो बातिल है उसके मिजाज में करार नहीं होता, बातिल के मिजाज में करार नहीं होता, हक के मिजाज में करार होता है। और वहदत हक में पाई जाती है, हक एक ठोस वहदत का नाम है। इस हक के मुकाबले में जो बातिल है वो बातिल हक के तुफैल में पैदा होता है। अगर असल ना हो तो नकल नहीं पैदा हो, नकल का वजूद में आना असल की वजह से है। अगर कोई चीज असली नोट ना हो तो नकली नोट बन सकती है। अगर खरा सिक्का ना हो तो खोटा सिक्का वजूद में आ सकता है, नहीं आ सकता है। नूर ना हो तो जुल्मतें वजूद में आ सकती है, नहीं आ सकती है। अंधेरे वजूद में आ सकते हैं, नहीं आ सकते हैं। अंधेरे जो वजूद में आएंगे वो नूर के तुफैल में आएंगे। अब यहां अंधेरा वजूद में आया तो नूर के तुफैल में आया, चूंकि जहां जहां पे नूर नहीं है वहां पर जुल्मतें हैं।
नूर के साये में जुल्मत पैदा हुई, नूर के तुफैल में जुल्मत पैदा हुई, सच के तुफैल में झूठ पैदा हुआ। झूठ कैसे, जब सच नहीं होगा तो झूठ कैसे वजूद में आएगा? और जो झूठ वजूद में आता है वो सच के तुफैल में वजूद में आता है, और झूठ जो चलता है वो सच बन के चलता है। बातिल अगर चलता है तो अपने पर हक का लेबल लगा के चलता है। तो अदियान बातिल अगर वजूद में आते हैं तो दीन हक के तुफैल में आते हैं, और दीन हक चूंकि मौजूद है लिहाजा दीन हक के वजूद से फायदा उठाकर दीन बातिल वजूद में आता है। तो ये दीन बातिल दर हकीकत जो बातिल होता है वो मौजूद नहीं होता, साये की हकीकत नहीं होती, साये तुफैली होते हैं और तुफैली जो होते हैं उसकी कोई हकीकत नहीं होती है। असल की हकीकत होती है, हकीकतों की असल होती है, सच्चाई की हकीकत होती है। यही वजह है कि एक सच एक होता है, झूठ हजार हो सकते हैं, झूठ हजार भी हो सकते हैं, एक लाख झूठ भी हो सकते हैं, है ना, लेकिन सच हजार नहीं हो सकते, सच्चाई एक ही होगी। आप यहां बैठे हुए हैं ये सच है, वो सच एक ही होगा, यानी हजार सच नहीं हो सकते हैं, सच एक ही होगा। इस सच के मुकाबले में झूठ हजार हो सकते हैं, लेकिन ये हजार झूठ भी एक सच का मुकाबला नहीं कर सकते। हजार अंधेरे मिलकर एक नूर का मुकाबला नहीं कर सकते, हजार बातिल मिलकर एक हक का मुकाबला नहीं कर सकते। अल हक मिन रब्बिक, और हक जो होता है तुम्हारे रब की तरफ से होता है, बातिल जो होता है वो रब के मुकाबले में होता है। गैर खुदा से सिवाय हक के कुछ सादर नहीं हो सकता, और खुदा के मुकाबले में जो है उनसे सिवाय बातिल के कुछ सादर नहीं हो सकता। सलावत पढ़े मोहम्मद, खुदा के मुकाबिल में जो है वो सिवाय बातिल के और कोई चीज को वजूद में नहीं ला सकती। तो मालूम यह हुआ कि दीन का मंशा क्या है, मंशाए ज़हूर दीन, दीन वजूद में क्यों आता है। एक नई बहस शुरू होगी आज कि भाई दीन के वजूद में आने की इल्लत क्या है, असबाब क्या है, क्यों दीन वजूद में आता है। तो उन्होंने कहा ये दीन वजूद में क्यों आता है, तो किसी ने कहा दीन इसलिए वजूद में आता है कि जब इंसान जाहिल होता है, दहशतजदा होता है, जब उस पर खौफ तारी होता है, तो वो खौफ और जहल को, तर्स को, खौफ को रफा करने के लिए, अपने जहल को मुतमईन करने के लिए, या अपने खौफ को बरतरफ करने के लिए दीन को वजूद में लाता है, ताकि दीन के सहारे उसका खौफ बरतरफ हो जाए। या इंसान जाहिल था, वजह नहीं जानता था, बारिश क्यों होती है नहीं मालूम था, लिहाजा कह दिया कि बारिश अल्लाह बरसाता है। यानी खुदा को क्यों मानता है इंसान, तो कहा खुदा को इसलिए मानता है कि जाहिल होने की बुनियाद पे मानता है, क्योंकि जाहिल है इसलिए मानता है, क्योंकि वो नहीं जानता है कि सूरज के तुलू होने की वजह क्या है, सूरज के गुरूब होने की वजह क्या है, कौन तुलू करता है इतने बड़े सूरज को और कौन सूरज को ले जाके गुरूब करता है, जमीन क्यों घूमती है इल्लत नहीं मालूम है, किस तरह से अब्र बनते हैं और अब्र किस तरह से बस्तियों पे बरसते हैं इसकी वजह नहीं मालूम है, बिजलियां क्यों कड़कती हैं, तूफान क्यों आते हैं, हवाएं क्यों जो है वो जहर आलूद हो जाती है, या जो है आंधियां क्यों चलती हैं, तूफान क्यों आते हैं, वजह नहीं मालूम है, जहल है। तो इस जहल को बरतरफ करने के लिए दीन वजूद में आया, कि जब लोगों से सवाल किया गया कि भाई ये क्यों होता है ऐसा, तो नहीं पता था, जमीन के अंदर जाज़बियत क्यों पाई जाती है, चांद और सूरज की हकीकत क्या है, नूर और ज़ुल्मात की हकीकत क्या है, हवाओं के वजूद में आने की इल्लत क्या है, पानी किस तरह बनता है, इसकी वजह नहीं मालूम थी। तो जब इसकी वजह नहीं मालूम हुई तो उन्होंने कहा कि दीन का सहारा लिया गया। इसीलिए अब जो
बाज मुफक्किरीन और बाज साइंसदान और बाज जो है फिलासफर ये कहते हैं कि ये जो दौर आज आया है ये दौर दौरे इल्म है। लिहाजा जो जो दीन को जहर को पैदाइश दीन का सबब समझते थे कि इंसान की जहालत की वजह से दीन आया, जो इस बात के खायल थे, आज वो लोग ये कह रहे हैं कि अब दीन के सिपरी होने का वक्त आ गया है, दीन को छले जाने का वक्त आ गया है, क्योंकि इल्म आ गया है ना बशर के बाद। अब इंसान को यह मालूम हो गया है कि बारिश क्यों बरसती है, अब पता चल गया, पहले नहीं मालूम था कि तूफान क्यों आते हैं, ये नहीं मालूम था कि बारिश क्यों बरसती है तो कहा अल्लाह बरसाता है, सूरज क्यों तुलू होता है नहीं मालूम था तो कहा अल्लाह तुलू करवाता है, गुरूब कैसे होता है नहीं पता था ना कि गुरूब कैसे होता तो कहा अल्लाह गुरूब करता है, और तूफान कैसे आते हैं नहीं पता था तो कहा अल्लाह तूफान, जलजले क्यों आते हैं तो कहा अल्लाह जब गजबनाक होता है तो जलजले आते हैं। तो इन्होंने कहा कि दीन जहल की बुनियाद पर वजूद में आया, तो अब जो इस बात के कायल थे कि दीन जहल की वजह से वजूद में आया, तो क्योंकि अब जो है 21वीं सदी चल रही है, दुनिया इल्म की तरफ, टेक्नोलॉजी की तरफ, तरक्की की तरफ, साइंस की तरफ आ रही है, तो अब चूंकि साइंस की तरक्की हो रही है और लोगों को वजूहात का पता चल रहा है, वजह इलल व असबाब मालूम हो रहे हैं कि जो है बारिश के बरसने के असबाब, बिजलियों के कड़कने के असबाब क्या है, तो कहा कि अब चूंकि ये मालूम हो चुका है लिहाजा अब दीन का बिस्तर जो है वो लपट जाने वाला है, अब दीन खत्म हो जाने वाला है, दीन के खत्म होने का वक्त आ चुका है। क्यों? इसलिए कि दौरे इल्म आ गया, दौरे जहल खत्म हो गया। जब अंधेरे थे तो अंधेरों में खौफ पैदा होता था, कहीं पर परी नजर आती थी, कहीं शैतान नजर आता था, कहीं जिन नजर आता था, किसी कुंडी पे जो है कि कोई जिन बैठा हुआ नजर आता था। तो आजकल तो न कोई जिन नजर आ रहा है, न परी नजर आ रही है, और न जो है कोई शैतान नजर आ रहा है, क्या ना कोई भूत नजर आ रहा है। अब जहां जहां पर भी जो है अंधेरे थे वहां अंधेरे खौफ को वजूद में ला रहे थे। इल्म आ गया तो इल्म हजारों सवाल के जवाब खुद लेके आ गया। जब रोशनी आई, दालान रोशन हो गया, तो पता चल गया कि हकीकत क्या है। अब जो है अब खौफ खत्म हो गया ना इंसान से, अंधेरे खौफ पैदा कर रहे थे, तो जब रोशनी बढ़ने लगी, जब ये बर्क आ गई, जब ये जो है बिजली आ गई, जब जो है चिराग लग गए, जब सड़कें रोशन हो गई, तो अब ना कोई जिन नजर आ रहा है, ना कोई भूत नजर आ रहा है, ना कोई खौफ नजर आ रहा है। तो अब खौफ से बचने के लिए दीन था, अब जब खौफ खत्म हो गया तो दीन की क्या जरूरत रही। तो जिन लोगों ने दीन की पैदाइश का सबब खौफ समझा था, जिन लोगों ने दीन की पैदाइश का सबब जहल समझा था, वो ये समझते हैं कि अब दीन के खत्म होने का वक्त आ गया है, क्योंकि वो मंशा और सबब दीन जो समझ रहे थे वो और जो है जरूरत दीन, वो अपने जहल को बरतरफ और अपने खौफ को बरतरफ करने के लिए समझ रहे थे। लेकिन मंशे दीन को जो लोग इलाही समझते हैं, उनके लिए कभी भी जो है जिसका जिस दीन को भेजने वाला खुदा है, तब वो लोग कभी भी दीन की जरूरत से इनकार नहीं कर सकते, इसलिए कि उन्होंने पैदाइश दीन का सबब जो है वो खालिक कायनात को जाना है। दीन के वजूद में आने की इल्लत क्या है, इसको समझने के लिए, इसको समझने के लिए असल नजरिए जहान के ऊपर ये चीज मौकूफ होती है, यानी मंशे दीन के असबाब जो है वो आपको तलाश करना पड़ेगा इंसान की नजरिए जहान पर, कि इंसान इस जहान के बारे में, इस कायनात के बारे में नजरिया क्या रखता है। अगर वो उस कायनात के वजूद में आने का सबब, कायनात के वजूद में आने के असबाब और दुनिया को वो क्या समझता है, कायनात को अगर वो ये समझता है कि इसका खालिक कोई नहीं है, इसका पैदा करने वाला कोई नहीं है, और यहां पर हमें कहीं कोई मंजिल तय नहीं करना है, कहीं पर हमें जाना नहीं है, बल्कि जो है हमें
यूं ही जिंदगी गुजारना है और एक वक्त आएगा कि दुनिया खत्म हो जाएगी। यानी मनुष्य जो कायनात की पैदाइश के अजबाब को जो इलाही नहीं समझता और अल्लाह को खालिक नहीं जानता, वो मनशे दीन को भी खालिक से मरबूत नहीं करेगा। लेकिन जो लोग जिन लोगों की आइडियोलॉजी इलाही है, जो इस कायनात के खालिक को अल्लाह समझते हैं, खालिक कायनात ने कायनात को बनाया है, और जो खालिक कायनात ने कायनात को बनाया है तो बेहदफ नहीं बनाया, बेसबब नहीं बनाया। और अफहसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसा, कि हम क्या तुम ये समझते हो कि हमने इस कायनात को अबस या तुम्हें अबस खलक कर दिया है, बेहुदा खलक किया है। जब वो हकीम है कि फेअल हकीम ला यखलु अनिल हिकमा, तो फिर हकीम का कौल हिकमत से खाली। जो लोग अल्लाह को खालिक कायनात जानते हैं, जो लोग अल्लाह को खालिक कायनात जानते हैं, जो लोग अल्लाह को हकीम समझते हैं, जो लोग अल्लाह को मुदब्बिर समझते हैं, जो लोग अल्लाह को मुनसिफ समझते हैं, जो लोग अल्लाह को आदिल समझते हैं और उसके सिफात को और उसकी सिफात को मखलूक के सिफात से मुनज्जह समझते हैं, वो लोग जो इलाही आइडियोलॉजी रखते हैं, जो कायनात को के खालिक को खालिक कायनात खालिक वाहिद मानते हैं, वो लोग भी मनशे दीन को अल्लाह से जोड़ते हैं और दीन की गिराइश, दीन के वजूद में आने और दीन के पैदा होने का सबब फितरत इंसानी को जानते हैं कि फितरत इंसानी तकाज़ाए दीन करती है, इंसान की अक्ल तकाज़ाए दीन करती है, कि इंसान की अक्ल इंसान की फितरत को खुदा की तलाश है और इस फितरत को दीन की जरूरत है। फितरत सबब पैदाइश, यानी कौन महसूस करता है कि हमें दीन की जरूरत है? फितरत। और वो फितरत कि जिससे अल्लाह ने मीसाख ले लिया है, अहद ले लिया है, अलम अहद इलैकुम या बनी आदम अल्ला ताबुदु शैतान, ऐ बनी आदम क्या हमने तुमसे ये अहद नहीं ले लिया? ये किससे अहद लिया है? बनी आदम से। बनी आदम यानी फितरत आदमियत से, फितरत इंसानी से। फितरत इंसानी के अंदर मीसाख है, यानी उनसे अहद जोड़ा गया। फितरत इंसानी से अल्लाह ने मीसाख बांधा है, अहद किया है कि या बनी अलम अहद इलैकुम, क्या हमने तुमसे ये वादा नहीं लिया है? ये फितरत इंसानी से किया गया हुआ अहद है इंसान का, क्या ला ताबुदु शैतान, कि वो शैतान की इबादत नहीं करेगा बल्कि खुदाए वाहिद की परस्तिश करेगा। तो फितरत के अंदर खुदाए वाहिद की परस्तिश का जज्बा पाया जाता है। यही खुदाए वाहिद की परस्तिश का जज्बा इंसान की फितरत को उस वक्त तक सुकून नहीं मिलता जब तक कि उसको दीन नहीं मिल जाता। दीन सबब, दीन की पैदाइश का सबब फितरत इंसानी और अक्ल इंसानी है, कि ये अक्ल इंसानी ये मानती है कि जब पैदा करने वाला खुदाए वाहिद है, कि जिसने हमें पैदा किया है, जब हमारा पैदा करने वाला खालिक कायनात है और जो खालिक कायनात है उसकी वो हकीम है, जब वो हकीम है तो फिर उसका कोई भी फेल हिकमत से खाली नहीं हो सकता है। वो कोई चीज बेहुदा और अबस खल्क नहीं कर सकता है। जब वो बेहुदा और अबस किसी चीज को खल्क नहीं कर सकता है तो फिर वो इंसान को जो अशरफुल मखलूकात है उसे अबस और बेहुदा कैसे खल्क कर सकता है? जबकि वो कायनात के किसी भी जर्रे को अबस नहीं खल्क कर सकता है, तो इंसान जो इस कायनात का निचोड़ है और मा हसल है कायनात का, उसे बेसबब और बेमकसद के कैसे पैदा कर सकता है? सलवात पढ़ो मोहम्मद। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने भी जरूरत अंबिया पर गुफ्तगू करते हुए ये इरशाद फरमाया है कि जब वो खालिक कायनात है और उसके अफआल मुनज्जा है मखलूकात से और वो बराह रास्त इंसानों के सामने आ नहीं सकता, बशरी लिबास नहीं अख्तियार कर सकता और जिस्म इंसानी से वो दूर है, पाक है, मुनज्जा है, सुबहान है, कि हर
صفت مخلوق سے پاک ہے کہ یہ ابصار اسے دیکھ نہیں سکتے، آنکھیں اس کا مشاہدہ نہیں کر سکتے، وہ مادی لباس میں آ نہیں سکتا، تو پھر اس وہ کس طرح سے بشر کی ہدایت کرے گا؟ تو اس اور لیکن بر بنائے لطف اور بر بنائے یہ کہ اسے جب بے ہدف نہیں خلق کیا ہے تو اس کی ہدایت اس کے لیے فرض ہوتی ہے کہ وہ جس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے اس کی تکمیل کے لیے اسے ضروری ہے کہ ہدایت کا انتظام کرے، اور ہدایت کے لیے جب وہ خود لباس بشری میں نہیں آ سکتا تو پھر یہ ضروری ہوا اس کے لیے کہ کچھ ان مخلوق اور خالق کے درمیان میں کچھ نفوس کو منتخب کرے اور ان کو ترجمان وحی بنا دیا جائے. صلوات پڑھے محمد. کہ وہ ترجمان وحی بن جائے اور اللہ کی زبان بن کر مخلوقات سے گفتگو کرنے لگے. کہ اب وہ جو کچھ کہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ اپنی بات کہلوانے کے لیے کچھ لوگوں کو منتخب کرتا ہے اور ان کے ذریعے سے اپنی بات پہنچاتا ہے تاکہ اللہ جو کچھ کہنا چاہ رہا ہے اپنے بندوں تک پہنچائے. کیونکہ انسان کے پاس کیونکہ عقل دی گئی ہے لہذا اس کے پاس غریزی صلاحیتیں کم ہیں اور سمجھنے کی صلاحیتیں زیادہ ہیں کیونکہ اسے خود مختار خلق کیا گیا ہے. ہدایت چونکہ دو قسم کی ہے، ایک ہدایت غریزی ہے، ایک ہدایت تشریعی ہے. تو ایک تکوینی ہدایت ہے جو انسان کی خلقت جس چیز کی ہدایت کرتے رہتی ہے، اندر سے جو ہدایت ہوتی ہے، جو اندر سے ہدایت ہوتی ہے وہ حیوانوں کے اندر کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے، لیکن انسان کے لیے وہ غریزی ہدایت کم پائی جاتی ہے. کیونکہ غریزی ہدایت اس لیے کم پائی جاتی ہے کیونکہ انہیں عقل دی گئی ہے. جانوروں کا بچہ، حرم کا بچہ پیدا ہوتے ہی دوڑنے لگتا ہے، کسی نے اسے سکھایا نہیں ہے دوڑنا، لیکن وہ اپنا بچاؤ کرنے کے لیے اپنی حفاظت خود کرتا ہے. ماں جنم دے کے بھول جاتی ہے تو اس کے لیے اپنے تحفظ کے لیے اسے خود دوڑنا پڑتا ہے، اپنی روٹی خود حاصل کرنا پڑتا ہے. اب اس کا معاشرہ اس قدر لائق نہیں ہے کہ اسے اس کے چونچ میں لا کے دانا ڈالے، اب اس کو رزق خود تلاش کرنا ہے، پیدا ہوتے ہی دوڑنے لگنا. اور پانی میں سمندروں میں پیدا ہونے والے مچھلی کے بچے کو تیرنا نہیں سکھایا جاتا، بلکہ مچھلی کا بچہ پیدا ہوتے ہی تیرنے لگتا ہے اور وہ پیدا ہوتے ہی ماں باپ سے بے نیاز ہو جاتا ہے. لیکن انسان کا بچہ پیدا ہونے کے بعد بے نیاز نہیں ہوتا ہے ماں باپ سے، اور اس کے پاس جو ہدایت ہوتی ہے غریزی، انسان کے بچے کے پاس نہایت بھی کمزور ہوتی ہے. اب وہ پیر ہوتے ہیں چلنے کی صلاحیت نہیں ہوتی، ہاتھ ہوتے ہیں لیکن اٹھانے کی صلاحیت نہیں ہوتی، آنکھیں ہوتی ہیں لیکن دیکھنے کی صلاحیت اس قدر نہیں ہوتی، لہذا اپنا کام خود نہیں کر سکتا، بے جان طور پر پڑا ہوا ہے. تو ماں کے اندر محبت ڈالی کہ تو چھوڑ کے بھاگنا نہیں، اس لیے کہ انسان کو ضرورت ہے، یہ انسان کا بچہ ہے اس کو ضرورت ہے. کہ جب مائل ہوتی ہے، ماں جب مائل ہوتی ہے اور اس کے اندر مامتا جاگنے لگتی ہے تو مامتا کو وجود میں لانے والا پروردگار ہے. اگر مامتا کو وجود میں نہ لایا جاتا تو بچے کو چھوڑ کے ماں فرار کر جاتی اور سب کے سب خود غرض ہو جاتے، تو پھر بچہ وجود میں آ ہی نہیں سکتا تھا، اپنے پیروں پہ کھڑا ہی نہیں ہو سکتا تھا. اس کو پیروں پہ کھڑا کرنے کے لیے ماں کے اندر مامتا جاگی. جب ماں کے اندر مامتا جاگی تو پھر باپ نے کہا کہ تم بچے کو سنبھالو، میں جا کے رزق فراہم کرتا ہوں. تو اس طرح سے کلچر وجود میں آیا، تہذیب وجود میں آئی، تمدن وجود میں آیا. جب تمدن وجود میں آیا، معاشرہ وجود میں آیا، تو پھر یہ انسانی معاشرے کے لیے دین کی ضرورت پڑی، تاکہ ضرورتیں زیادہ ہیں اور جو چیز ہے وہ کم ہے، لہذا ایک دوسرے سے لوٹ کے مت کھاؤ، بانٹ کے کھاؤ. اس کے لیے دین لایا گیا تاکہ انسان کے جذبات اور اس کے احساسات پر لگام لگائی جا سکے اور کسی کا حق قسم نہ ہو سکے. اس کے لیے دین ہے. صلوات پڑھو.
अगर ये दिन, क्योंकि वजह ये है कि ये दिन जानवरों के लिए इतना अच्छा दिन है, तो फिर सबके लिए क्यों नहीं आया? तो दीन दीन तो अल्लाह ने भेजा है, तो फिर जब दीन अल्लाह भेजता है और इतना अच्छा दीन है, तो फिर जानवरों को क्यों महरूम रख दिया गया? जानवर इस दीन को कबूल करने की सलाहियत ही नहीं रखते। ये जो दीन इलाही है, ये हैवानों के लिए नहीं आया है, ये दीन इंसानों के लिए आया है। यानी इंसान के अंदर दीन को कबूल करने की सलाहियत पाई जाती है, और इसके अंदर एक कमबूद है, एक खाली जगह है, जिसको दीन ही आके पूर करेगा। क्योंकि इंसान को हिदायत गरीजी कम दी गई है, उसे नहीं मालूम है कि कौन सी चीज उसके लिए बेहतर है और कौन सी चीज उसके लिए नुकसानदेह है, कौन सा गोश्त उसके लिए मुफीद है और किस जानवर का गोश्त उसके लिए मुफीद नहीं है, और कौन सी चीज उसकी उसकी इंसानियत को, उसकी मानवियत को, मानवियत और उसके हदफ जिंदगी को, उसके मकसद जिंदगी को पूरा कर सके, उसको इस बात की हिदायत नहीं है, और उसकी तरफ उसकी अंदर की फितरत लेके खुद बहुत नहीं जाती है, बल्कि बाहर से उसको हिदायत की जरूरत होती है, अंदर से कबूलियत की सलाहियत पाई जाती है। जो चीज कबूलियत की सलाहियत रखती है उसका नाम अक्ल है, और जो बाहर से हिदायत आना जरूरी है उसके लिए अल्लाह ने अंबिया को भेजा। तभी तो उसूल काफी की रिवायत है कि हमने तुम्हारे लिए दो नबियों को मुकर्रर किया है, एक नबी बातिनी जिसका नाम अक्ल है, एक नबी बज़ाहिरी जिसका नाम अंबिया है। सलवात पढ़ो मोहम्मद। क्योंकि इंसान के अंदर गरीजी सलाहियत पूरी तरह से नहीं है, वो मोहताज है, वो मां का मोहताज है, वो बाप का मोहताज है, वो माशरे का मोहताज है, वो माशरे का मोहताज है, समाज का मोहताज है। क्योंकि उसको परवान चढ़ना है, तो इसी के अंदर परवान चढ़ना है। इसके लिए खास तौर पर इंसानों के लिए, इंसानियत की फलाह व बहबूद के लिए, इंसानों की फलाह व बहबूद का ख्याल रखना अल्लाह पर वाजिब है कि नहीं? क्योंकि अल्लाह खालिक कायनात है, वो ये जानते हुए कि इसको हिदायत की जरूरत है, फिर हिदायत का जमीना फराहम न करे, ये कैसे मुमकिन है? हालांकि वाजिब नहीं है, लेकिन लुत्फ क्योंकि उसने अपने ऊपर वाजिब करार दिया है। वो कहता है कि जो चीज हसन है, जो चीज अच्छी है, वो वही करता है ना जो चीज अच्छी होती है, और उसी चीज से वो दूर होता है, दूर रहता है, वो काम नहीं करता जो अबस होता है। तो हिदायत देना एक कार्य हसन है, जब ये कार्य हसन है, तो कार्य हसन का अंजाम देना उसने अपने ऊपर वाजिब करार दे लिया है। तो अब वजह जरूरत अंबिया के लिए भी यही मुख्तलिफ किस्म के नजरियात आकर मुख्तलिफ किस्म की गुफ्तगू करते हैं। जिस तरह से मनशा दीन के असबाब व इलल पर मुख्तलिफ नजरियात है, इसी तरीके से जरूरत अंबिया के ताल्लुक से भी मुख्तलिफ नजरियात है। तो इन तमाम मुख्तलिफ नजरियात में कि अल्लाह ने, इमामिया का नजरिया यही है कि अल्लाह ने चूंकि लुत्फ अपने ऊपर, अल्लाह के लिए जो है लुत्फ वाजिब है, लिहाजा उसके लिए जरूरी है कि वो अंबिया को भेजे। तो सबब जरूरत नबी, जरूरत फरिस्तादने नबी, नबी को भेजने के इलाज क्या है? तो नबी को भेजने के इलाज लुत्फ परवरदिगार है, क्योंकि लुत्फ वाजिब है, लिहाजा अंबिया को भेजना उसके लिए जरूरी है, और अंबिया के जरिए ही से इंसान को हिदायत मिल सकती है। लेकिन अंबिया वास्ता है, हिदायत देने वाला वो है, हिदायत देने वाला वो है, और उसी की सिमत आगे बढ़ाने के लिए अंबिया को भेजा गया, ताकि वो अल्लाह के रास्ते की निशानदेही करे और इंसानों की रहनुमाई करे। अब रहनुमाया ने दीन के लिए जरूरी है कि वो उनके अखलाक और वो खुद दीन के ऊपर इतने पाबंद हो कि वो दूसरों को दीन का पाबंद बना सके। लिहाजा आप कोई नबी दिखाने के लिए इबादत नहीं करता, बल्कि खुद वो इबादत गुजार होता है तो लोगों को भी इबादत की तरफ बुला सकता है। सलवात पढ़े मोहम्मद।
क्योंकि एक बात यह है कि जी दीन जब अल्लाह जो है वो भेजने वाला है तो अल्लाह ने मलाइका को क्यों नहीं भेज दिया, जैसा कि सदर इस्लाम के मुसलमानों का भी एतराज था कि अगर उसको उसको भेजना था तो मलक के जरिए से भेज दे, हमको यकीन आ जाता कि मलक आ रहा है तो यकीनन अल्लाह की तरफ से आ रहा होगा। लेकिन मजबूरी ये थी कि अगर मलक आता तो फिर इंसान उसकी इत्तबा कैसे करता, वो कहता कि वो तो मलक है वो कर रहा है, हम उसकी इत्तबा कैसे कर सकते हैं, तो फिर भी मलक को इन बशरी लिबास में आना पड़ता। तो लिहाजा फिर यही मसला पैदा होता कि मलाइका अगर बशरी लिबास में आते तो फिर वही बशर बन के आना पड़ता, तो बशर बन के आना जरूरी है, मलक बनकर बशर बशर के दरमियान में बशरियत की रहनुमाई नहीं कर सकता जब तक कि वो रहनुमा खुद बशर के लिबास बशरी में ना हो। तो लिहाजा नबियों को जो मुंतखब किया गया है वह लिबास बशरी में मुंतखब किया गया है, अगरचे के उनका जिस्म बशरियत की तरह है और बशर जैसा है लेकिन उनकी रूह इंसानों से यानी आम इंसानों से बहुत मुख्तलिफ है, यानी उनका अखलाक आम इंसानों से बिल्कुल अलग है, उनका किरदार आम, वो इंसान तो है लेकिन उनका अखलाक उनका किरदार और उनके अफकार उनके नजरियात बिल्कुल इंसानों से मुख्तलिफ हैं, तभी तो वो इंसानों को ऊपर ले जा सकते, अगर वो खुद बुलंदी पर ना हो तो दूसरों का हाथ पकड़ के बुलंदी तक कैसे ले जा सकते, जब तक कि वो खुद मोतकिद ना हो अपने अकायद में वो दूसरों को उसकी तरफ बुला कैसे सकते हैं। तभी तो परवरदिगार ने कहा कि बुलाने वालों की शर्त यह है कि वो खुद एतिकाद रखते हो, वो खुद मोमिन हो तो वो दूसरे की हिदायत कर सकते हैं, और कहा कि अम्र बिन मारूफ करने के लिए जरूरी है कि पहले जिस चीज के ऊपर अम्र कर रहा हो उसके ऊपर खुद वो गामजन हो तो दूसरे को अम्र कर सकता है, लेकिन ये अंबिया के लिए जरूरी है, आम लोगों के लिए वाजिब तो वाजिब है लेकिन असर के लिए जरूरी है कि वो खुद अमल करें, लेकिन चूंकि ये इल्लते वजूब नहीं है, इल्लते असर है कि आपकी बात का असर उस वक्त होगा जब आप खुद उस अमर बिल मारूफ पर अमल, लेकिन चूंकि आप अमर बिल मारूफ पर अमल नहीं कर रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप पर से वजूब साबित हो रहा है, क्योंकि आप खुद अमल नहीं कर रहे हैं। एक आदमी जो खुद गड़े में गिरा हुआ है वो दूसरे को गड़े में गिरने से रोक तो सकता है, जरूरी नहीं है कि जो इंसान खुद जिस चीज के ऊपर अमल न कर रहा हो वो बोल भी नहीं सकता है, बोलना वाजिब है बोल तो सकता है लेकिन असर नहीं हो सकता। लेकिन अंबिया के लिए यह है कि अंबिया के ऊपर वाजिब भी है और उनका असर भी होता है, क्यों, इसलिए कि वो अमल करते हैं लिहाजा उनकी बात में असर होता है। तो मालूम यह हुआ कि अंबिया अलैहिस्सलाम वो हैं कि जिनके लिए जरूरी है कि वो इस तरह के रहम दिल हो। अगर कुरान मजीद कहता है कि अगर ए रसूल तुम फज़्ज़न ग़लीज़ुल क़ल्ब होते और तुम रहमत लिलआलमीन न होते और तुम्हारा दिल नऊज बिल्लाह सख्त होता तो लनफज मिन हौलिक, तो लोग तुम्हारे अतराफ से भाग जाते। वलो कुंत फज्जन गलीज़ल क़ल्ब, अगर तुम सख्त दिल और सख्त जबान होते तो लोग तुम्हारे अतराफ से भाग जाते। ये तुम्हारे अतराफ लोगों का जमा होना तुम्हारे रिक्कते क़ल्ब और तुम्हारे रहमत लिलआलमीन होने के असबाब में से है। सलावात पढ़े मोहम्मद। और नबी इतने रकीकुल क़ल्ब थे हमारे नबी के काफिरों को देख लेते तो आंसू बहाते थे और रातों में उठ उठ के उनके लिए दुआ करते थे। पैगंबर काफिरों के लिए परेशान होते थे। क्या अमीरुल मोमिनीन एक जगह कहते हैं कि तुम किसी को धूप में झुलसता हुआ देखते हो तो उस पर रहम खाते हो, उसे साये में बुलाने की कोशिश करते हो, लेकिन जो जहन्नम में जल रहा है उसके लिए बुलाने की कोशिश क्यों नहीं करते कि जब तुम देख रहे हैं कि वो जहन्नम की आग में जल रहा है तो उस भाई पर तरस क्यों नहीं खाते कि जो जहन्नम में जल रहा है। तुम
अपने उस भाई के लिए तड़पते क्यों नहीं। अगर आप देख रहे हैं कि कोई जहल की तरफ जा रहा है, कोई गुमराही की तरफ जा रहा है, उसे बुलाने की कोशिश क्यों नहीं करते? क्या तुम्हें जहल का खतरा नहीं मालूम है कि उसे बचाने की? अगर आप देख लें कि कोई शख्स गढ़े की तरफ बढ़ रहा है और कुएं की तरफ जा रहा है और हलाकत की तरफ जा रहा है, तो आप उसका हाथ पकड़कर खींचने की कोशिश करते हैं? नहीं करते। इसलिए आप करते हैं कि क्योंकि आपको गहे में गिरने की उकूबत का इल्म है, इसलिए आप रोकते हैं। तो क्या जहन्नम में जाने का खतरा आपको नहीं है? क्या जहन्नम को आप खतरा नहीं महसूस करते? अगर आप खतरा महसूस करते हैं तो फिर जहन्नम में जाने वालों को रोकते क्यों नहीं? जहन्नम में जाने वालों को न रोकना इस बात की दलील है कि या तो आप लोगों को जहन्नम में ले जाना चाहते हैं, या फिर यह कि जहन्नम के खतरे से आप आगाह नहीं है, जहन्नम को आप जहन्नम नहीं समझते। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले, तो मालूम यह हुआ कि नबी के लिए यह जरूरी है कि नबी दीन का पाबंद हो, तभी वो दीन की तरफ। और यही वजह है कि अजवाज नबी के लिए, अस्हाब नबी के लिए खास तौर पर कुरान मजीद ने कहा कि ऐ अजवाज नबी, ऐ निसा अन नबी, तुम आम खवातीन की तरह नहीं हो, तुम आम औरतों की तरह नहीं हो, तुम रसूल की बीवियां हो, लिहाजा तुम्हारे लिए जरूरी है कि तुम्हारे अंदर फासला पैदा हो, ताकि क्योंकि जो नबी है और जो नबी के साथ है उन लोगों को अलाहिदा तसव्वुर कर रहा है कुरान। अब इसी जाविये नजर से जो लोग नबी के असहाब है, नबी के अहले बैत है, नबी के अजवाज है, उनका रुतबा बुलंद है। वो उनका रुतबा क्यों बुलंद है? इसलिए कि उनका मिशन भी, उनका काम भी नबी के लिए मुआविन बनना है, नबी के मिशन में मुआविन बनना है। उनकी जिम्मेदारी दी गई है, अजवाज नबी की जिम्मेदारी दी गई है कि तुम नबी के मिशन में मुआविनत करो। असहाब के लिए यह जिम्मेदारी दी गई है कि तुम नबी के मिशन में मुआविन बनो, और अहले बैत के लिए भी यह जरूरी है कि वो नबी के मिशन में मुआविन बने। जब नबी के मिशन में वो मुआविन बनेंगे तो लिहाजा उनके असहाब और उनके अहले बैत के लिए भी जरूरी है कि वो नबी जैसा किरदार पेश करें, और हिफाजत दीन के लिए उस उतना ही दिल सोज हो जितना कि नबी दीन के लिए दिल सोज थे। नबी की जो दीन के लिए तड़प थी और मुशरिकीन के लिए जो तड़प थी, जहन्नम में जाने वालों को रोकने की जो तड़प थी, वैसे ही तड़प अगर असहाब में पाई जा रही है तो वही असहाब कहलाने के मुस्तहक है, अगर अहले बैत में पाई जा रही है तो वह अहले बैत नबी कहलाने के मुस्तहक है। इसीलिए फख्र राजी कहता है कि अहल बैत कौन है, अहल कौन है? तो कहा जिसका किरदार नबी के किरदार से मिल रहा हो वो अहल बैत है, और जिसका किरदार नबी के किरदार से न मिले वो आल तो हो सकता है लेकिन अहल नहीं हो सकता। सलवात पढ़े मोहम्मद। क्योंकि हर आल अहल नहीं बन सकती, आल नू थी लेकिन अहल न बन सकी। और नू ये सब कह रहे थे, परवरदिगार इन्नबनी मिन अहली, ये मेरा बेटा मेरे अहल से। कुरान ने कहा ये तुम्हारा बेटा तो है मगर अहल से नहीं है, आल से है लेकिन अहल से नहीं है। इसलिए कि आल होना नस्ली कुर्बत का नतीजा है, अहल होना किरदार से कुर्बत का नतीजा है। सलवात पढ़े मोहम्मद। नबी को जिस मिशन के लिए भेजा गया है, अल्लाह ने जिस चीज के लिए नबी को मुंतखब किया है, उसी इंतखाब के लिए जो लोग मुआविन होंगे वो लोग नबी के अहल समझे जाएंगे, वो नबी के करीबी समझे जाएंगे। और जो नबी के करीबी होते हैं उनसे तकाजा नबी का क्या होता है? उनको उन अहले बैत को और उन असहाब को दूसरे उम्मतियों पर नबी मुकद्दम रखते हैं। किस चीज में मुकद्दम रखते हैं? मसाइब में मुकद्दम रखते हैं, तकलीफों में मुकद्दम रखते हैं, यानी जिस चीज में वो खुद आगे बढ़ते हैं उन्हें उसी में अपने असहाब को लेके आगे बढ़ते हैं।
उस जिस रास्ते पर वो खुद चलते हैं उसी रास्ते पर चाहते हैं कि मेरे अहले बैत भी चले। और अमीरुल मोमिनीन क्या फरमाते हैं कि जिस वक्त आतशे जंग गर्म होती थी और लोहा गर्म होता था मैदान जंग में और तनूर जंग जब रोशन होता था तो सबसे करीब जो जात दुश्मन के करीब होती थी वो हमारे नबी की होती थी और हम अहले बैत नबी की पनाह में होते थे और हम अहले बैत को नबी अपने असहाब पे मुकद्दम करते थे। जिस वक्त जंग के शोले भड़कते थे तो अपने असहाब को कहते थे कि तुम अहले बैत की पनाह में जाओ, अहले बैत को कहते थे तुम मेरे साथ हो। कहां पर? नऊज़ुबिल्लाह, दस्तरखान पे नहीं कि मैं जा रहा हूं दस्तरखान की तरफ तो पहले मैं बैठूंगा उसके बाद मेरे अहले बैत बैठेंगे उसके बाद मेरे असहाब बैठेंगे। खाने की बात पे नहीं, जरो जवाहर के मौके पे नहीं कि पहले तकसीम हो जरो जवाहर की या बैतुल माल की तो पहले मैं लूंगा उसके बाद मेरे अहले बैत लेंगे उसके बाद मेरे असहाब लेंगे, ये नहीं। बल्कि जिस वक्त सख्तियां हो तो कहा पहले मैं बर्दाश्त करूंगा उसके बाद मेरे अहले बैत बर्दाश्त करेंगे उसके बाद मेरे असहाब बर्दाश्त करेंगे उसके बाद मेरी उम्मत बर्दाश्त करेगी। तो नबी सख्तियों में आगे रहा। तो जो दर्स अहले बैत ने पढ़ा था जिसकी वजह से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इकदाम किया है, आप इसकी रोशनी में समझ सकते हैं कि दीन के एहसास किसके अंदर होगा, अहले बैत के अंदर होगा या असहाब के अंदर होगा। इसी से फजीलतें अहले बैत वाज़े होती है। अज़ीज़ाने गिरामी, अहले बैत की फजीलतों को ढूंढना है तो जहां फजाइल में ढूंढना है वही मुसीबतों में भी ढूंढना है। मसायब के वक्त में कौन आगे बढ़ा वही नबी का रिश्तेदार है। नबी से मोहब्बत सबसे ज्यादा किसको है? जिसको दीन से सबसे ज्यादा मोहब्बत है, जो दीन के लिए सबसे ज्यादा तकलीफ बर्दाश्त करने के लिए तैयार हो जाए वो कौन है? दीन पर आफत आए तो सबसे पहले भागता कौन है? सबसे ज्यादा बचाने के लिए आगे कौन बढ़ता है? यहीं से वाज़े होता है कि किसके अंदर दीन का जज्बा ज्यादा है। उबूहते दीन जब बैतुल माल तकसीम हो तो सब आगे बढ़ेंगे, जब इस्लाम देने की बात करे तो इस्लाम को लूटने के लिए आए ये इस्लाम के हमदर्द नहीं है। इस्लाम जब बांटने तो हम सबसे ज्यादा बड़े शिया इसलिए कि सबसे ज्यादा तबरुक हम खाते हैं, सबसे ज्यादा तबरुक हम लूटते हैं, लिहाजा सबसे बड़े शिया हम है। लेकिन मैयार ये बताया गया जो सबसे ज्यादा इस्लाम से खाए वो ज्यादा इस्लाम का मोहिब है, जो सबसे ज्यादा जो इस्लाम को दे वो इस्लाम का मोहिब है। इस्लाम जब बांटने लगा तो सब लेने के लिए आए, जब इस्लाम ने देने की बात कही तो सब पीछे हट गए। अब जो इस्लाम जिस वक्त मांगे उस वक्त देने, जब हैया अला खैरुल अमल की आवाज आए तो उस वक्त लब्बैक कहने वाले कितने हैं, बिस्तर छोड़ने वाले कितने हैं, कितने लोग आंधियों और तूफानों का मुकाबला कर सकते हैं। जिस वक्त दीन आवाज हल मिन नासरिन यंसुरनी बयान बुलंद करे तो कितने लोग हैं कि जो हल मिन नासरिन की आवाज पर लब्बैक कहें। इमाम हुसैन से हुर का लश्कर भी सैराब हुआ था और इस घराने ने यतीमों को भी दिया, असीरों को भी दिया, मोमिनों को भी दिया, मुशरिकों को, इंसानों को भी बांटा, जानवरों को भी बांटा। तो उनका दर्द तो आम है, उनके फैज में तो कोई कमी नहीं है कि जो उनके फैज से वो उनके मादी फैज से जो फैज याब हुआ। मसला ये है कि जो उनका साथ दिया और जो उनका साथ देने के लिए, फिर वही बात होगी कि उनसे करीब वो लोग होंगे कि जो उनके मिशन में उनके मुआविन होंगे। इमाम हुसैन की जिनके दिल में मोहब्बत होगी, ये मोहब्बत हुसैन ही है जो इंसान जो है वो दूसरों की गालियां सुनने के लिए तैयार हो जाता है, जो अपनी बुराइयां मोल लेने के लिए तैयार हो जाता है, दुश्मनियां मोल लेने के लिए तैयार हो जाता है, अपनी बेइज्जती के लिए राजी हो जाता है, लेकिन मोहब्बत हुसैन का सौदा नहीं करना चाहता। इमाम हुसैन की मोहब्बत ही तो है कि जो हमें सख्तियों में भी जो है झेलने की सलाहियत हमारे अंदर पैदा करता है। अगर इमाम हुसैन की मोहब्बत ना होती तो फिर हम कांटों पर चलने के लिए क्यों तैयार होते?
हम पानी छोड़ने के लिए क्यों तैयार होते? क्या हमको प्यास नहीं लगती? क्या हमको भूख नहीं लगती? क्या हमारी औलाद नहीं है? क्या हमारी ख्वाहिशात नहीं है? क्या हमारी तमन्नाएं नहीं है? क्या हमें जी नहीं चाहता हाथ चुमाने के लिए? क्या हमें हमारा जी नहीं चाहता फूल पहनने के लिए? क्या हमको पसंद नहीं आता कि हम जब चले तो पटाखे छोड़े जाए और जो है वो हमारे रास्ते में फूल बिछाया जाए? लेकिन ये जो सख्तियों का रास्ता इंसान चुनता है वो किसकी मोहब्बत में चुनता है? इमाम हुसैन ने जो रास्ता चुना था वो रास्ता क्यों चुना था? क्या और इबादत गुजार नहीं थे? मुफस्सिर कुरान इब्ने अब्बास मौजूद थे, खलीफे अव्वल के बेटे अब्दुल रहमान इब्ने अबी बकर मौजूद थे, खलीफे सानी के बेटे अब्दुल्ला इब्ने उमर मदीना उस वक्त सरान इस्लामी का मरकज था और जो है मशायखीन इजाम और उलमाए किराम का मरकज था, मुतदय्यिनीन का मरकज था। जिस वक्त इमाम हुसैन ने मदीने से खयाम किया है और जिस वक्त मदीने से हुसैन निकले हैं उस वक्त मस्जिद मदीना में बुजुर्ग गाने इस्लाम मौजूद थे। एक ही सफ में कितने जलीलुल कद्र असहाब जिन्होंने रसूल को अपनी आंखों से देखा था, कि जिन्होंने दौरे रसूल देखा था अपने बचपन में, वो लोग मौजूद थे जिन्होंने रसूल का चेहरा देखा था, जिन्होंने अमीरुल मोमिनीन का चेहरा देखा था, वो लोग अभी मौजूद थे। खुलाफा के बेटे मौजूद थे, असहाब की औलादें मौजूद थी, खुद सहाबा मौजूद थे मदीने के अंदर, लेकिन सब खामोश थे। उठे तो हुसैन इब्ने अली उठे। क्या हुसैन को नहीं मालूम था कि यह रास्ता सख्तियों का रास्ता है? जान देना था तो हुसैन तनहा दे देते, लेकिन क्यों अपने असहाब अपने औलाद को लेकर और अपने ख्वातीन को लेकर? यह दीन का दर्द तो था और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और अल्लाह के दीन से मोहब्बत और इसको वजीफा समझ रहे थे हुसैन के सबसे नबी ने तालीम यही क्यों चूमा था नबी के होठों को? नबी ने यही कह के तो चूमा था कि ए हुसैन तुम्हें दीन के लिए काम आना है। ये मोहब्बतें हुसैन को याद आ रही थी। तभी तो कब्र नबी पर जब हुसैन सोए तो नबी ख्वाब में आकर यही तो कहा था हुसैन से कि ए मेरे बेटे ए मेरे फर्जंद, दीन इस्लाम को तुम्हारी जरूरत है और दीन की बखा के लिए तुम्हें आगे बढ़ना है और सीरत नबी के तहफ्फुज़ के लिए तुम्हें आगे बढ़ना है। जब मोहम्मद हनफिया और समझाने वाले बुजुर्गों ने आके इमाम हुसैन को समझाया तो इमाम हुसैन ने कहा कि हां मैं आपकी बात पे गौर करूंगा। लेकिन जब दूसरे दिन जब इमाम हुसैन जाने लगे तो कहा कि आपने तो कहा था कि हमारी बात पे गौर करेंगे, फिर आपने ये इकदाम क्यों कर रहे हैं आप? तो कहा कि हाँ मैं आपकी बात पे गौर तो कर रहा था लेकिन रसूल अल्लाह ने मुझे बशारत दी है कि हुसैन तुम चले जाओ, हुसैन मदीना छोड़ के जा रहे हैं दीन के तहफ्फुज के लिए, दीन इस्लाम की बखा के लिए। अब यहीं से मनशे जहूर करबला को समझने की जरूरत है, तफसीर करबला को समझने की जरूरत है कि करबला के वजूद में आने के असबाब क्या है, करबला क्यों वजूद में आई, करबला बनी क्यों, करबला किस लिए बनी। जब तक ये बात समझ में नहीं आएगी हम करबला से करीब कैसे हो सकते हैं और करबला को समझ कैसे सकते हैं, जब तक कि करबला की तफसीर हमारी कि करबला वजूद में क्यों आई। करबला इस तरह वजूद में आ गई कि एक कारवान मौत से फरार करने के लिए जंगलों की तरह का रुख कर रहा था कि मुझे पनाहगाह चाहिए, मैं अपने बच्चों को जिनकी हिफाजत चाहता हूं। हुसैन कोई बिल तलाश नहीं कर रहे थे, इमाम हुसैन तो मैदान तलाश कर रहे थे। इमाम हुसैन जब चल रहे थे तो उन्हें इस बात का इल्म था कि मैं मौत की तरफ आगे बढ़ रहा हूं। इमाम हुसैन ने दरमियान राह में कितनी मर्तबा कहा है, जब इमाम हुसैन की आंख लगी और बेदार हुए उस वक्त तो कोई नहीं था, काफिला तन्हा जा रहा था, उस वक्त तो हुसैन किसी भी संत कारवान को लेकर जा सकते थे। जब उठे तो कहा इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, जोर से
پکارا تو ایک مرتبہ علی اکبر قریب گئے، کہا بابا کلمہ استرجا کا یہ کیا وقت ہے، کیا کسی موت کی کسی کے انتقال کی خبر سن لیا ہے؟ تو کہا میں نے ابھی خواب میں یہ دیکھا ہے، مجھے ایسا بشارہ محسوس ہوا ہے کہ ہم موت کی طرف جا رہے ہیں اور موت ہمارے قافلے کو دستک دے رہی ہے۔ تو کہا بابا اولسنا علی الحق، کہ بابا کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ معلوم یہ تھا یا ہوا کہ جب ہم حق پر ہیں تو پھر ہمیں موت سے کیا گھبرانا، یعنی موت کو جان بوجھ کر کہ ہم موت کی طرف جا رہے ہیں، کاروان کو آگے بڑھاتے رہے، تو کدھر جا رہے ہیں؟ تو حسین موت تلاش کرنے کے لیے جا رہے تھے کہ اگر موت آ جائے تو ہم موت کا استقبال کریں گے، ہم راستہ تیار، ہمارا راستہ کیا ہے؟ تحفظ دین، پیغام الہی، انسانیت کی بقا کا منشور، تحفظ انسانیت۔ اسی لیے تو کہتے ہیں کہ امام حسین کی شہادت در حقیقت انسانیت کی بقا کے لیے ہے، بشریت کی بقا کے لیے ہے، ورنہ اقدار بشری اقدار انسانی ختم ہو جاتے اگر امام حسین علیہ السلام ان اقدار کو نہ بچاتے جن اقدار کو حسین نے کروا، غیرت انسانی ختم ہو جاتی، انسان ظلم کے مقابلے میں کھڑے ہونے کی صلاحیت نہ رکھتا، اور انسان کے اندر عزت و شرافت ختم ہو جاتی، اور انسان غلامی کی زنجیروں کو اپنے پیروں میں ڈال لیتا اگر حسین ابن علی یہ اقدام، پھر مساوات کا بڑھایا ہوا درس نبی کا ختم ہو جاتا، شرک اور کفر و الحاد کا بازار گرم ہو جاتا۔ حسین نے اس دین کو بچانے کے لیے، عقائد الہی اسلامی کو بچانے کے لیے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ، اگر کربلا کو ماننے والے اللہ سے غافل ہو جائیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے کربلا کے مشن سے دوری اختیار کر لی ہے، اور امام حسین کے ساتھ چلنے کا ارادہ ترک کر دیا ہے۔ اب بھی حسین حق کی طرف جا رہے ہیں، اب بھی حسین اقدار انسانی کے تحفظ، اب جو بھی امام حسین کے ساتھ آنے والا ہے وہ حسینی ہوگا کہ جو حسین کے ساتھ چلے اور حسین کی فکر کو اپنائے، حسین کے راستے کو اپنائے اور حسین کے اس اقدامات کو اپنائے، وہ حسینی بن سکتا ہے اور وہ اس کا شمار حسینیوں میں ہو سکتا ہے۔ تو یہ مجلس حسین در حقیقت دین کی طرف بلانے کے لیے ہے، دین سے دور کرنے کے لیے نہیں ہے، یہ مجلس دین کی طرف بلانے کے لیے، یہ مجلس اذانوں کی اہمیت سمجھانے کے لیے، اذانوں سے دور کرنے کے لیے نہیں ہے، یہ مجلس اللہ کی طرف دعوت دینے کے لیے ہے، اللہ سے دور کرنے کے لیے نہیں ہے، یہ مجلس ضرورت نبوت اور ضرورت دین سمجھانے کے لیے ہے، نہ کہ دین سے دوری یا دین کا دشمن بنانے۔ یہ مجلس اس لیے نہیں قائم کی جاتی کہ مجلسوں سے اٹھنے والا دین کا دشمن بن جائے، مسجدوں کا دشمن بن جائے، اللہ کا دشمن بن جائے، رسول کا دشمن بن جائے، سیرت نبی کا دشمن بن جائے، سیرت اولیاء کا دشمن بن جائے، اور قرآن مجید کا دشمن بن جائے، آیات الہیہ کے خلاف ورزیاں کرے۔ یہاں اس بات کا درس دیا جاتا ہے کہ دین کی طرف بلانے کی، جو امام حسین کا مشن تھا اس کی طرف بلانے کی کوشش کی جاتی ہے، جس کے لیے امام حسین نے اتنا بڑا اقدام کیا۔ اچھا، دین کو بچانا تھا امام حسین کو، تبھی تو حسین دینداروں کو لے کے آگے بڑھے تھے۔ یہ سب سے بڑی دلیل ہے کربلا کے دین کے تحفظ کی، کہ حسین اگر جان بچانے کے لیے جاتے تو پھر طاقتور لشکر کو لے کے جاتے، اگر اپنے بچوں کا تحفظ چاہتے تو حسین لشکر اور تلواریں لے کے جاتے، بے اسلحہ خواتین کو ساتھ لے کے نہ جاتے، بے تجہیزات جنگ کے بغیر حسین حرکت نہ کرتے۔ امام حسین چند گھوڑے اور چند ہتھیار کے ساتھ کربلا کا رخ نہ کرتے اور اپنا پورا سرمایہ لے کے میدان میں نہ آ جاتے تلواروں اور تیروں کے درمیان میں۔ خود سے امام حسین نے یہ راستہ چنا ہے، کسی نے حسین کو مجبور نہیں کیا تھا اس راستے پہ چل، یہ راستہ خود حسین کا اختیاری راستہ ہے، یہ عشق الہی کا راستہ ہے، عرفان الہی کا راستہ۔ حسین خاموش بیٹھ ہی نہیں سکتے تھے جو شعلہ محبت خدا کا حسین کے دل میں جل رہا تھا، اور سیرت نبی اور سنت نبی جو حسین کے دل میں بیدار ہو گئی تھی، اور جو حسین کے سینے میں جو نبی کا دل بھڑک رہا تھا وہ کبھی بھی خاموش نہیں ہو سکتا تھا۔
کہ حضور اگر زندہ ہوتے اور مسند خلافت پر یزید جیسا فاسق و فاجر اور پھر امت اس قدر کی سطح نیچے آ جاتی، امت ایسے مر جاتی جس طرح سے دور حسین میں مر گئی تھی، تو کیا حضور سرور کائنات ہوتے تو کیا اقدام کرتے؟ وہی اقدام حسین نے کیا تھا جو حضور سرور کائنات کرتے تھے، حسین نے وہی کیا ہے جو سرور کائنات کرتے، وہی اقدام کیا ہے جو امیر المومنین نے کیا ہے، اس لیے کہ اسی دین کی خاطر فاطمہ زہرا کی پسلیاں ٹوٹی ہیں، اور کوئی وجہ نہیں تھی کہ فاطمہ زہرا کا گریا اسی لیے تھا کہ فاطمہ زہرا کیوں گریا کر رہی تھی؟ کیا وہ لوگ اپنی زندگی نہیں گزار سکتے تھے؟ کیوں یہ دشمنیاں مول لے رہے تھے کہ لوگ آ کے دروازے پر آگ اور لکڑیوں کا انبار جمع؟ کچھ تو کیا ہوگا نا، یوں ہی کوئی آگ اور لکڑیاں لے کے نہیں آتا، یوں ہی کوئی گھر جلانا نہیں چاہتا جب تک کہ ان کی خواہشات کے مقابلے میں انہوں نے دین الہی کو نہ پیش کیا ہو۔ حکومت دین کے خلاف جا رہی تھی، اگر یہ لوگ خاموش بیٹھ جاتے تو اپنا گھر تو بچا لے جاتے، لیکن دین کو مٹتا ہوا آنکھوں سے دیکھنا، اس کا سودا یہ، اس کا خسارہ یہ دیکھنے کو ملتا کہ وہ دین نبوی کو برباد ہوتا ہوا دیکھیں اپنا گھر بچانے کے لیے۔ جب غیروں کو زر و جواہر سے نوازا جا رہا تھا تو کیا علی کے گلے میں رسی ڈالی جا سکتی تھی؟ کیا امیر المومنین کو زر و جواہر سے نہیں نوازا جا سکتا تھا؟ لیکن نہیں، علی نے ان زر و جواہر کی طرف رخ نہیں کیا اور گلے میں رسن ڈلوانا پسند کر لیا۔ یہ دشمنیاں مول لینا پسند کیا، امام حسن کو زہر دیا گیا، قصور کیا تھا؟ کچھ تو کیا ہوگا نا، کچھ تو وجہ رہی ہوگی، یوں ہی کوئی کسی کو زہر نہیں دیتا۔ امام حسین کو کیوں شہید کیا گیا، اس کی کچھ تو وجہ ہوگی، شہادت امام حسین کی کچھ تو وجہ ہوگی، کیوں امام حسین سے خاص طور پر یہ مطالبہ ہو رہا تھا؟ امام حسین اگر انکار کر دیتے تو کرتے امام حسین کے انکار کی کیا، امام حسین علیہ السلام کے خلاف یہ تلواریں کیوں کھڑی ہو گئی تھی؟ اس لیے کہ حسین دین کو مٹتا ہوا دیکھنا نہیں پسند کرتے تھے، جس کے لیے وہ دن حسین کو دیکھنا پڑا، اور وہ دن خود حسین نے اپنے اوپر لایا ہے۔ ہر بات کو حسین مان لیتے، دین کا سودا کر لیتے، اور یا خاموش بیٹھ جاتے جو کچھ ہو رہا ہے، یا جو ہے خود انکار کرتے، لیکن اپنے بچوں کو ساتھ لے کے نہ آتے، تنہا آ جاتے حسین۔ معلوم یہ تھا کہ حسین صرف اپنا وظیفہ پورا کر کے اپنا اللہ کے نزدیک تنہا سرخرو نہیں ہونا چاہتے تھے، مقصد حاصل کرنا چاہتے تھے۔ اب اس مقصد کے حصول میں چاہے زینب کی ردا چلی جائے، چاہے اس کے حصول کے لیے علی زین العابدین کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پہنائی جائیں، اور چاہے بچے تماچے کھائے، تازیانے لگے، ان سب کے لیے حسین راضی تھے۔ تبھی تو بہن کو وصیت کیا تھا اور وصیت کر کے چلے تھے حسین، اور یہ لٹا ہوا قافلہ جب ابن زیاد کے دربار میں آیا تھا تو ابن زیاد نے یہی کہا کہ دیکھا زینب، تمہارے جوانوں کے ساتھ اللہ نے کیا سلوک کیا اور اس بغاوت کا انجام کیا ہوا؟ تو زینب نے کہا ما رأیت منہ الا جمیلا، ہم نے اللہ سے سوائے حسن سلوک کے کربلا میں اور کچھ نہیں دیکھا، ہمارے ساتھ ذلیل وہ ہوا ہے کہ جس نے ہمیں رسوا کرنے کی کوشش کی ہے، جو اللہ کے قانون کو نہیں مانتا وہ رسوا ہوتا ہے، ہم رسوا نہیں ہوئے بلکہ ہماری شہادتوں کو اللہ نے قبول کر کے ہمیں سرخرو کر دیا ہے۔
अल्लाह ने तुम्हें खत्म किया है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने कहा कि हर रूह को तो अल्लाह कब्ज करता है, अल्लाह यतवफ्फल अनफुसा, कि अल्लाह जो है रूह कब्ज। ये आयत का सुनना था कि इब्ने ज़ियाद ने कहा ये तो बच्चा नहीं मालूम होता है, ये तो कोई जवान मालूम हो रहा है, इसको खत्म कर दिया जाए। तब जल्लादों को हुक्म दिया इब्ने ज़ियाद ने कि कूफे के दरबार में अली इब्न हुसैन को खींचा जल्लादों ने कि अली इब्न हुसैन को खत्म कर दे। चुनांचे जल्लाद जब आगे बढ़े तो ज़ैनब कुबरा आई और अपना गला इमाम ज़ैनुल आबिदीन के गले पे रख के कहा इब्न ज़ियाद, अली इब्न हुसैन के गले पर उस वक्त तक तलवार नहीं चल सकती जब तक के ज़ैनब के गले पे तलवार ना चले। इब्न ज़ियाद ने कहा छोड़ दो, खातून को कत्ल मत करो। इब्न ज़ियाद के जल्लादों ने इब्न ज़ियाद के जल्लाद पीछे हट गए। ज़ैनब ने अली इब्न हुसैन को घेरे में ले लिया और इस तरह से शमे इमामत का तहफ्फुज़ फरमाया। وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحيم. پروردگار ذکر قلیل کو قبول فرما، مریضوں کو شفایاب فرما، حج و زیارات کے مشتاقین کو بار بار مشرف فرما، مسلمانوں کی جان و مال و عزت و آبرو کی حفاظت فرما، ہمارے قلوب کو نور ایمان نور وحی اور نور محبت اہل بیت سے منور فرما. پروردگار دشمنان دین بالخصوص امریکہ اسرائیل کو ذلیل و خوار فرما اور ان کی ناپاک سازشوں کو ناکام بنا دے. امام اسرج جل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے ظہور میں تعجیل فرما ہمیں ان کے آوانوں سازش ماتم حسن ہے ہاتھ میں نزلہ ہے ہاتھ میں نزلہ ذلت ہم سے ہے دور حق ہے اپنا منشور ہم نوکر ذرا سا اللہ کے ہے مشکور ہے ہاتھ میں نزلہ ہے ہاتھ میں نزلہ ہے ہاتھ میں نزلہ ہے ہاتھ میں نزلہ ہم حق کے ہم بات کرتے ہیں حالات کو جیسے بھی ہم لوگ نہ ڈرتے ہیں یہ درس ملا ہم کو ہے در کے ترانے سے ہم ان کی مودت میں خوش ہو کے مرتے ہیں ذلت ہم سے ہے حق ہے اپنا منشور ہم نوکر ذرا سا اللہ کے ہے مشہور ہے ہاتھ میں نزلہ اے ہاتھ میں نزلہ اے ہاتھ میں نزلہ ہے ہاتھ میں نزلہ ہر دور زیدی میں بیدار حسینی ہے سر ان کے کچلنے کو تیار حسینی ہے یہ سوچ ہمارے تو اخبار حسینی